नमस्कार दोस्तों, आज एलडीसी की कट ऑफ बताऊंगा। टाइपिंग टेस्ट के लिए मैंने ओवरऑल नहीं बता रहा हूँ कि टाइपिंग टेस्ट के बाद इतनी रहेगी, वो टाइपिंग होने के बाद बता देंगे। ठीक है, जो एलडीसी का पेपर था सब कह रहे इजी है। हाँ इजी था, इजी टू मॉडरेट था, लेकिन इतना इजी नहीं था कि ये कट ऑफ 85% को पार कर जाए। 75 से 80% कट ऑफ रहने की संभावना है। फिर भी एक सटीक मैंने पेपर का एनालिसिस किया है, तो यहाँ पर कितने नंबर से ऊपर वाले टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। तो मैं जो बता रहा हूँ कट ऑफ अगर इससे ऊपर है तो 100% आपका टाइपिंग टेस्ट मजबूत कीजिए, आपका फाइनल सिलेक्शन पूरी होने की संभावना। अगर जो मैक्सिमम कट ऑफ बता रहा हूँ उससे ऊपर है तो लगभग 100% है आपको अच्छी टाइपिंग होगी तो आपका सिलेक्शन पक्का। ठीक है, तो कट ऑफ की तरफ चलते हैं। जनरल कैटेगरी 153 से 160 अंक, और क्वेश्चन कहे तो 230 240, ये अधिकतम है 240 क्वेश्चन, इससे ज़्यादा तो नहीं जाएगा। ठीक है, ओबीसी की है 150 से 157 मार्क्स, मतलब 225 क्वेश्चन, 236 क्वेश्चन। ठीक है, लगभग ये अधिकतम कट ऑफ है, पहले ही बता देता हूँ। ठीक है, कुछ गलत कमेंट ना करें। तो ये कट ऑफ अधिकतम बता रहा हूँ, मैंने कम से कम नहीं बता रहा हूँ। ठीक है, ओबीसी की 150 से 157 है, ईडब्ल्यूएस की 145 से 152 की मार्क्स है, और एमबीसी की 140 से 147। आप सामने मार्क्स भी लिखे नहीं, क्वेश्चन भी लिखे हुए हैं, तो देख सकते हैं कितने क्वेश्चन सही है उस हिसाब से। ऐसे एस टी और सैरिया लगभग 180 की 133 141, एस टी की 127 134, सैरिया 90 से 100। और टी एस पी एरिया वो जो मैंने कट ऑफ बताई पहले वो नॉन टी एस पी की है, अब जो बता रहा हूँ वो टी एस पी एरिया की है। जनरल की 137 से 137 मार्क्स, लगभग क्वेश्चन 112 से 205, एस सी 118 से 128, एस टी 90 से 105। ठीक है, सामने मार्क्स लिखे हुए देख, सॉरी क्वेश्चन लिखे हुए आप चेक कर सकते हैं।